हेलो मेरे प्यारे बच्चों। तो बच्चों आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। तो बच्चों आज हम सीखेंगे अल्फाबेट्स यानी कि बच्चों ABCD ए से लेके Z तक। तो बच्चों आप जल्दी से अपना नोटबुक एंड पेंसिल निकाल लो। तो बच्चों सबसे पहले आप अगर हमारे चैनल पे नए हो तो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बच्चों आपको जो स्क्रीन के ऊपर रेड या व्हाइट कलर का जो बटन दिख रहा है आपको उसको क्लिक कर लेना है और बच्चों सब्सक्राइब कर लेना है। तो बच्चों आप अगर सब्सक्राइब कर लोगे तो आप ऐसे ही एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो देख सकोगे। बच्चों हमारे इस चैनल पे हम डेली एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो बच्चों आप अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। तो चलो बच्चों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों सबसे पहले जान लेते हैं कलर्स नेम। तो बच्चों ये है हमारे कलर्स। तो बच्चों सबसे पहले ये है रेड कलर। कौन सा कलर है बच्चों? रेड कलर। ये है बच्चों बेबी पिंक कलर। ये है ऑरेंज कलर। ये है ब्लैक कलर एंड ये है पर्पल कलर। ये है मैरून कलर। ये है डार्क ग्रीन कलर। ये है बच्चों स्काई ब्लू कलर। ये है ब्लू कलर। ये है पैरेट कलर एंड लास्ट ये है बच्चों पिंक कलर। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं ABCD। तो सबसे पहले है बच्चों ए। क्या है बच्चों? ए फॉर एरोप्लेन। क्या है बच्चों? ए फॉर एरोप्लेन। बी फॉर बैट। क्या है बच्चों? बी फॉर बैट। सी फॉर काउ। क्या है बच्चों? सी फॉर काउ। डी फॉर डंकी। क्या है बच्चों? डी फॉर डंकी। ई फॉर एलिफेंट। क्या है बच्चों? ई फॉर एलिफेंट। एफ फॉर फॉक्स। क्या है बच्चों? एफ फॉर फॉक्स। जी फॉर गर्ल। क्या है बच्चों? जी फॉर गर्ल। एच फॉर हैन। क्या है बच्चों? एच फॉर हैन। आई फॉर इंक। क्या है बच्चों? आई फॉर इंक। जे फॉर जग। क्या है बच्चों? जे फॉर जग। के फॉर काइट। क्या है बच्चों? के फॉर काइट। एल फॉर लायन। क्या है बच्चों? एल फॉर लायन। एम फॉर मैंगो। क्या है बच्चों? एम फॉर मैंगो। एन फॉर नोज। क्या है बच्चों? एन फॉर नोज। ओ फॉर ऑक्स। क्या है बच्चों? ओ फॉर ऑक्स। पी फॉर
पैरट। क्या है बच्चों? P for पैरट। Q for क्वेरीज। क्या है बच्चों? Q for क्वेरीज। R for रेड। क्या है बच्चों? R for रेड। S for शिप। क्या है बच्चों? S for शिप। T for ट्री। क्या है बच्चों? T for ट्री। U for अम्ब्रेला। क्या है बच्चों? U for अम्ब्रेला। V for वैन। क्या है बच्चों? V for वैन। W for वाटरमेलन। क्या है बच्चों? W for वाटरमेलन। X for एक्समस ट्री। क्या है बच्चों? X for एक्समस ट्री। Y for येलो। क्या है बच्चों? Y for येलो। Z for जू। क्या है बच्चों? Z for जू। तो सबसे पहले है बच्चों A V C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z। तो बच्चों आज की इस वीडियो में हमने सीखा बच्चों अल्फाबेट्स यानी कि ABCD A से लेके Z तक। तो बच्चों इस वीडियो में बस इतना ही। तो बच्चों वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलेंगे बच्चों ऐसे ही और एक वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।